कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव की तबीयत को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। रिपोर्ट की माने तो राजू श्रीवास्तव की थोड़ी सी तबीयत में सुधार देखने को मिला है। जो दवाइयां राजू श्रीवास्तव को दी जा रही हैं, उससे उनकी कंडीशन में कुछ पॉजिटिव साइन देखने को मिला है। हालांकि कॉमेडियन अभी भी वेंटिलेटर पर हैं और दिमाग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है। ट्रीटमेंट का राजू श्रीवास्तव के दिमाग पर कुछ असर नहीं हो रहा है। परिवार ने जारी किया स्टेटमेंट। राजू श्रीवास्तव के परिवार ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट शेयर कर इन सभी खबरों को अफवाह बताया है। परिवार ने जो स्टेटमेंट जारी किया है, उसमें लिखा है कि राजू श्रीवास्तव जी की तबीयत स्थिर है, हम उनके शीघ्र स्वस्थ होने की कामना कर रहे हैं। डॉक्टरों की टीम अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ उनके स्वास्थ्य का ख्याल रख रही है। आप सभी शुभचिंतकों को उनके निरंतर प्यार और समर्थन के लिए धन्यवाद। आप सबसे अपील है कि अफवाहों या फर्जी खबरों पर ध्यान न दें। कृपया राजू श्रीवास्तव जी के अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना करें। राजू श्रीवास्तव का परिवार। एम्स अस्पताल से मिली जानकारी के मुताबिक कार्डियक अरेस्ट के चलते राजू श्रीवास्तव के दिमाग को भारी नुकसान पहुंचा है। कोई भी दवाई उनके दिमाग पर असर नहीं कर पा रही है। राजू श्रीवास्तव की हालत नाजुक है और वो अभी भी वेंटिलेटर पर है। वहीं परिवार ने जो स्टेटमेंट जारी किया, उससे कुछ ही चीजें सामने आ रही हैं। इस समय कुछ भी कहना काफी मुश्किल है। राजू श्रीवास्तव की बेटी से जब कांटेक्ट करने की कोशिश की गई तो उन्होंने कहा कि वो अब भी गंभीर हालत में हैं, अस्पताल में भर्ती हैं। डॉक्टर उनका इलाज आईसीयू में ही कर रहे हैं। उनकी हालत न तो पहले से बेहतर हुई है और न ही खराब हुई है। पूरी मेडिकल टीम उनकी बेहतर सेहत के लिए कोशिश कर रही है। हम बस दुआ कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि वो जल्द ही ठीक हो जाएंगे। इस वक्त मेरी मम्मी उनके साथ अंदर आईसीयू में हैं। देश और दुनिया की हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।